सब्सक्राइब करना फ्री है। सब्सक्राइब करने के 2 फायदे होंगे, एक तो अच्छी वीडियोस मिलेंगी और दूसरा माता रानी की कृपा होगी। और बेल आइकन को भी दबा दीजिए। ओए, तेरे को पता है 100 में से सिर्फ 10 फ्लाइटें लैंड करती हैं, बाकी सारी मतलब ये उड़ेगा, मतलब ये प्लेन उड़ेगा हवा में, ऐसे उड़ेगा। पायलट को पता कैसे चलता है कहाँ उतारना है? कि पानी वानी में उतार दिया तो मैं सूसू करने जाता हूँ तो वो सीधा नीचे चला जाएगा, या फिर आप स्टोर करते हो? स्टोर करके क्या करोगे? नीचे जाता होगा कि सिर पे गिर गया तो। अच्छा, ये पेट्रोल की टंकी होती है इसमें, ये फुल करा लेते हो या फिर 100 का डलवाते हो? कैसे करते हो? सीएनजी लगवा लो। अच्छा मैडम, आपका तो मंथली पास बना होगा, कहाँ रोज रोज पैसे दोगे आप? अगर मैं मंथली पास बनवाऊं तो कितने का पड़ेगा? 200 दिन से हो जाएगा। मैडम एक फोटो ले लो आपके साथ, कितने चक्कर हो जाते हैं दिन के? तो मैडम ये आप ड्रेस घर लेके जाते हैं, यही सुखा देते हो? फुल टाइम यही करते हैं, पार्ट टाइम है? फुल टाइम है? कुछ सोचा नहीं है जिंदगी के बारे में आपने? नहलाने तेरा बेटा गया, माँ शेरा वाली तेरा शेरा गया, अपने खून से नहलाने तेरा बेटा आ गया। माता की। Excuse me. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 700. Get me 3 burgers, please. هلا اجا الزعيم العظيم भाई ये भोपाल आ गया? भैया ये चंडीगढ़ आ गया क्या? भैया नासिक आ गया? नासिक मैं तेरे मार दूंगा। सुन दे, नासिक आ गया इसका। ये गोवा आ गया, गोवा आ गया गोवा। भैया। भैया ये हरासमेंट का मतलब क्या होता है? हरासमेंट जो तू मेरे साथ कर रहा है और थोड़ी देर में जो मैं तेरे साथ करूंगा। यार ये क्रिकेट का क्या स्कोर चल रहा है? इंडिया पाकिस्तान का मैच नहीं है आज? क्या स्कोर बताओ, क्या चल रहा है? जो मेरा नेट चल रहा है ना, वही आपका नेट चल रहा है। मेरा तो चल ही नहीं रहा। चल चल नो बटन, नो बटन। इसने दबाया बटन, इसने दबाया वो बटन। क्या यही प्यार है? Yes, sir. How may I help you? एक गिलास पानी और आपका नंबर। Idiot. हाँ यही प्यार है। Excuse me. Yes, sir. Yeah, I'm not feeling quite comfortable here, so can you just please just upgrade me to a better like business class or something? Sure, sir. Oh, thank you. Excuse me. Yes, sir. I think it's quite quiet here, so can you please just upgrade me to a like better place where I can like work better? Oh, sure. Absolutely. After you. Excuse me. Yes, sir. I don't think like I can work in such a surrounding, so
if you can just please upgrade me to a more even like my personal space. Absolutely, sir. Please come along. Sure. Yeah, this is good. और भाई उड़ाना आता है तेरे को? अरे मैं सिखा दूं, कोई दिक्कत हो पूछ लियो। फ्रीक्वेंट फ्लायर हूं मैं। ये बंदा अगर चल बता दियो। देख मैं बताता हूँ तेरे को, मैं फ्रीक्वेंट फ्लायर हूँ। प्लेन में कभी तेरे को तेज नहीं बोलना, लाइक ऊंचा नहीं बोलना, आसपास वाले सो नहीं पाएंगे, ठीक है? प्लेन में हमेशा आराम से बात करो। तो प्लेन का एक रूल होता है कि आपको आराम से बात करनी होती है, तेज वेज बात करनी नहीं, ठीक है? समझ रहे बात को? और फोन तो यूज करना नहीं प्लेन में। अगर आप फोन यूज करते ना, इसमें तरंगे निकलती हैं और पूरे प्लेन को टकमगा देती हैं। हेलो, अरे प्लेन में बैठा हूँ मैडम जी, प्लेन में। You cannot use your phone. हाँ 1 मिनट में। हेलो, You have to switch it off. रुक जाओ मैडम जी, बात कर लूं, घर में बता दूं प्लेन में बैठ गया मैं। हेलो, हाँ जी मैडम, प्लेन में बैठ गया मैं, आ रहा हूँ। अरे ऑस्ट्रेलिया जा रहा था, ऑस्ट्रेलिया। यस Sir, can you? हाँ, ले तू रख ले फोन कॉल, पकड़ जा। मैं ऐसे ट्रैवल करता नहीं वैसे नॉर्मल प्लेन्स में, ओनली प्राइवेट जेट्स, यू नो। तो ये तो मतलब इमरजेंसी थी, मेरे को ऑस्ट्रेलिया जाना था, वो भाई का फोन आ रहा था, तो मैं चल ठीक है बैठ जाएंगे लोकल लाइट्स के साथ। ये तो कोलकाता जा रही है। अच्छा कोलकाता जा रही है? अच्छा तो भाई कोलकाता में होगा। सो आई होप यू लाइक द वीडियो। अगर आपको पसंद है तो प्लीज हिट द लाइक बटन। हमने बहुत मेहनत करी इस वीडियो में, और जो आपको फेवरेट पार्ट है आपका, उसको मेंशन डाउन कर दो नीचे कमेंट्स में। And subscribe to? बाय बाय, लव यू गाइस, व्हाट्स अप। सो होप यू लाइक दिस गाइड।